अगर उम्मीद रखनी है तो सिर्फ ऊपर वाले से रखो, इंसानों से नहीं, इस दुनिया से नहीं। मैंने ऊपर वाले से पूछा कि मैं अपराधी हूं। उसने कहा मैं माफ कर दूंगा। मैंने कहा मैं अकेला हूं। उसने कहा मैं हमेशा तेरे साथ हूं। मैंने कहा बहुत परेशान हूं। उसने कहा मैं संभाल लूंगा। मैंने कहा बहुत उदास हूं। उसने कहा आंख उठाकर तो देख, मैं हमेशा तेरे आसपास। इसलिए भगवान पर विश्वास और अपने काम पर फोकस रखिए।